इनको गर्दन में दर्द है, चक्कर आता है, वोमिटिंग टेंडेंसी होता है। रिलैक्स रिलैक्स। क्या नाम है आपका? अंजलि। कहाँ से हैं? मोतिहारी। ओके, क्या दिक्कत है आपको? गर्दन में थोड़ा सा दर्द है बस, और कुछ गर्दन में दर्द रहता है, हाथ में तो नहीं आता है? नहीं। कभी कभी हाथ वगैरह सब जैसे होता है ना कि टटाने लगता है, हाँ हाँ, वो वाली दर्द हमेशा रहती है। वो हमेशा पूरा रहती पैर है। हाथ सब में सर रहती में है। दर्द रहता है? बहुत ज़्यादा चक्कर भी आता है उसमें। चक्कर भी आता है। और वोमिटिंग टेंडेंसी जैसा मन होता है क्या? वोमिटिंग थोड़ा थोड़ा बहुत, थोड़ा मतलब अभी थोड़ा। तो 10 दिनों से लगातार यही सब हो रहा है, इसलिए हम शायद आज भी नहीं आने वाले थे, लेकिन फिर भी आ गए। ओके, चलिए ठीक है, आए हैं। आप कोई न्यूज़ चैनल भी चलाते हैं क्या? जी जी, हम सफ़र भारत। हम सफ़र भारत से आई हैं, क्या नाम बताएं? अंजलि। अंजलि अंजलि जी ओमप्रकाश। आई हैं, आइए आपका ट्रीटमेंट करते हैं। थोड़ा उल्टा होकर इस पे लेट जाएंगे, थोड़ा और नीचे जाएंगे। इनको गर्दन में दर्द है, चक्कर आता है, वोमिटिंग टेंडेंसी होता है। रिलैक्स रखेंगे। बॉडी रिलैक्स, बॉडी रिलैक्स। रिलैक्स रिलैक्स। बॉडी रिलैक्स, बॉडी रिलैक्स। लंबा सांस छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सांस लेंगे, छोड़ेंगे। आवाज़ सुनाई पड़ रहा है आप लोग को? बॉडी रिलैक्स, बॉडी रिलैक्स। सीधा हो जाएंगे और थोड़ा इधर आएंगे और नीचे जाएंगे। बॉडी रिलैक्स रखेंगे, नीचे गर्दन, हाथ सीधा, हाथ सीधा। यहाँ पिन है, राइट या लेफ्ट? लेफ्ट में। लेफ्ट में ये है, इसी से चक्कर आ रहा है इनका। देखिए ये बॉडी रिलैक्स, बॉडी रिलैक्स, रिलैक्स, बॉडी रिलैक्स। ठीक है, वेरी गुड। बॉडी रिलैक्स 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 रिलैक्स। शोल्डर में पेन? थोड़ा सा बस, ये वाली। अच्छा, और नीचे जाएंगे, इधर साइड में आएंगे, साइड में। बॉडी रिलैक्स, रिलैक्स रिलैक्स। किनारे जाएंगे, बॉडी रिलैक्स, बॉडी रिलैक्स। थोड़ा सा साइड हो जाएंगे, इधर करवट मेरी तरफ, और नीचे जाएंगे, इसको मोड़ेंगे, ये पकड़ लेंगे। बॉडी रिलैक्स। इधर घूमेंगे, डेला, सीधा हो जाएंगे, सो जाएंगे। बॉडी रिलैक्स, रिलैक्स, बॉडी रिलैक्स, रिलैक्स, रिलैक्स। करवट लेके उठ जाइए, गर्दन घुमा के दिखाइए चारों तरफ। कोई दिक्कत? ऊपर नीचे कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं है अब। एक मिनट, रिलैक्स। नाक दिखाइए, नाक तो सीधा है ना? जी, नाक सीधा है हमारी। बताइए, फीडबैक दीजिए, कैसा लगा आपको? मतलब बहुत ज़्यादा ही दर्द था, लेकिन अभी काफ़ी रिलैक्स लग रहा है। रिलैक्स ऐसा लग लग रहा रहा है कि किसी ने पूरा मसाज कर दिया हो। लेकिन यकीन मानिए, मुझे लगता है कि अब तक मैंने अभी कभी इलाज नहीं इतना अच्छे से कराया हुआ था जितना अच्छा आज यहाँ पे हो गया है। थैंक यू आपका। और मैं जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं उनको कहूँगी, जितने भी लोगों को
अपने दर्द की प्रॉब्लम है, चाहे वो घुटने में हो, गर्दन में हो, पूरे बॉडी के दर्द में कहीं भी दिक्कत हो तो प्लीज़ आप इन्हीं के पास आइए। इस ट्रीटमेंट को सर क्या बोलते हैं? इस ट्रीटमेंट को कायरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट बोलते हैं। इसमें जैसे आप लोग देखे लाइव किए, आप लोग के सामने किए, इसमें हम लोग कोई भी दवा का यूज नहीं करते हैं, कोई सर्जरी नहीं होता है, किसी तरह से पेशेंट को एडमिट नहीं होना पड़ता है। मतलब कौन कौन से रोग का इलाज है इसमें? जैसे इसमें हड्डी, नस, जोड़, रीढ़ का, जैसे दर्द संबंधी जितना है, कमर दर्द, गर्दन दर्द, सैटिका, घुटने का दर्द, गठिया, ये सब जितना भी जोड़ों का दर्द है, कंधा जाम हो जाना, ये सारी बीमारी का इलाज होता है। सर घुटने दर्द में बहुत ज़्यादा परेशानी आती है आम लोगों को, जी। क्या इसमें प्रॉपर इलाज है? बिल्कुल प्रॉपर इलाज है। घुटना में अगर घुटना बिल्कुल डिजनरेट नहीं किया है, बहुत ज़्यादा ख़राब नहीं हुआ है, अगर स्टेज 1 स्टेज 2 है तो हम लोग रिप्लेसमेंट भी रोक देते हैं, रिप्लेसमेंट नहीं कराना पड़ता है। अगर कोई रोगी आपसे मिलना चाहे तो कैसे मिल सकता है? मेरा एड्रेस है बॉम्बे डाइंग बिल्डिंग, कॉलोनी मोड़, कंकड़ बाग, पटना, यहाँ पे आके मिल सकते हैं। मेरा मोबाइल नंबर है 99 344 77 733। क्या नाम पड़ेगा सर? डॉक्टर सुरेंद्र कुमार। संडे का हम लोग का बंद रहता है, ऑनलाइन अपॉइंटमेंट भी कोई ले सकता है। डॉक्टर सुरेंद्र कुमार यूट्यूब, फेसबुक, गूगल किसी चीज़ पे सर्च करेंगे तो मिल जाएगा वहाँ।